दोस्तों यहाँ पे ये है हमारे पास में बॉक्स वीवो की ब्रांड न्यू Z सीरीज की एक और ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Z1X का, जहाँ पे साइड में जिक्र है PUBG क्लब ओपन का। और यहाँ पर दोस्तों पीछे मेंशन है कुछ मेन हाइलाइट्स इसी Z1X स्मार्टफोन की कुछ डिटेल्स के बारे में। यहाँ पर दोस्तों ये है हमारे पास में फैंटम पर्पल कलर में 6GB रैम 128GB स्टोरेज वेरिएंट, जहाँ पे प्राइस को कट किया गया है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा इसकी एग्जैक्ट वीडियो को लाइक। तो यहाँ पे देखते हैं कि अंदर हमारे पास में है ये एक सेक्शन, जहाँ पे है हमारे पास में ये एक केस फोन की सुरक्षा के लिए, साथ में दोस्तों ये कुछ बेसिक पेपर वर्क, और यहाँ पे नीचे है ये एक USB-C केबल। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ठीक सामने रखा है ये मेन Z1X स्मार्टफोन इसी पर्पल फिनिश में। और फाइनली दोस्तों यहाँ पे नीचे है ये एक सिम ट्रे टूल, 22.5 वॉट आउटपुट के साथ में ये एक वीवो का फ्लैश चार्जर, और यहाँ पे ये ईयरफोन्स है जहाँ पे है हमारा प्यारा सा 3.5mm वाला कनेक्टर। यहाँ पे दोस्तों अगर हम जल्दी से फोन को बूट करते हैं और बात करते हैं इसी की कुछ डिटेल्स और इसके फिजिकल ओवरव्यू के बारे में, तो यहाँ पे इसमें राइट साइड में है ये पावर लॉक अनलॉक बटन, जिसके ठीक ऊपर है ये वॉल्यूम रॉकर, ऊपर की तरफ है सेकेंडरी माइक्रोफोन, और यहाँ पे लेफ्ट में है ये सिम ट्रे ड्यूअल नैनो सिम कार्ड्स के लिए। यहाँ पे दोस्तों इसके नीचे है ये एक स्मार्ट की गूगल असिस्टेंट के लिए, और यहाँ पे फाइनली फोन में नीचे है ये शानदार सा दिखने वाला हेडफोन जैक, प्राइमरी माइक्रोफोन, USB-C पोर्ट और स्पीकर ग्रिल। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें पीछे की, तो यार ये एक और नया इंटरेस्टिंग सा डिजाइन आता है वीवो की तरफ से, जो कि काफी अच्छा लग रहा है इस पर्पल फिनिश में, जहाँ पे दोस्तों ये बना है पॉलीकार्बोनेट से। और यहाँ पे है हमारे पास में ये एक ट्रिपल कैमरा सेटअप, जहाँ पे है 48 मेगापिक्सल का सोनी IMX556 सेंसर के साथ में आने वाला एक प्राइमरी कैमरा, जहाँ पे एपर्चर है f1.79 का। फिर है यहाँ पे ये एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा 8 मेगापिक्सल f2.2 एपर्चर का, और यहाँ पे दोस्तों फाइनली है कैमरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग के लिए। इसके ठीक नीचे है LED फ्लैश, और यहाँ पे नीचे है ये वीवो की ब्रांडिंग। अभी दोस्तों अगर हम बात करें सामने की साइड, तो इसमें है ये एक 6.38 इंचेस का फुल HD प्लस सुपर एमोलेड हेलो फुल व्यू डिस्प्ले, जहाँ पे है ये एक छोटी सी नॉच, और यहाँ पे है कैमरा 32 मेगापिक्सल f2 एपर्चर के साथ में सेल्फीज के लिए। यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन पे प्रोटेक्शन है शॉर्ट सेंसेशन 3D ग्लास की, और यहाँ पे इसी में नीचे लगा है ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर वीवो की तरफ से। यहाँ पे यार अगर हम बात करें फोन की कुछ और डिटेल्स की, तो ये बेस्ड है वीवो के फन टच OS पे, जो कि चलता है एंड्रॉइड 9 पाई पे, और यहाँ पे इसे पावर देने के लिए है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 712 ऑक्टा कोर प्रोसेसर AI इंजन के साथ में, जहाँ पे है 6GB की रैम, 64GB या फिर 128GB की स्टोरेज ऑप्शंस के साथ में। यहाँ पे दोस्तों इस फोन में है एक 4500 mAh की बड़ी बैटरी, जहाँ पे 22.5 वॉट का जो उसमें चार्जिंग का सपोर्ट है वो तो अवेलेबल है ही, और साथ में रिवर्स चार्जिंग का ऑप्शन भी अवेलेबल है। और यहाँ पे अगर हम देखें कैमरा को, तो खैर यहाँ पे है टिपिकल वीवो की कैमरा ऐप का इंटरफेस, जहाँ पे काफी सारे अलग अलग मोड्स अवेलेबल हैं आपके लिए मनपसंद फोटोज। यहाँ पे आपके लिए लेके आए हूँ ये कुछ कैमरा सैंपल्स, जो मैंने इसी फोन के फ्रंट और रियर कैमरा से क्लिक। आप दोस्तों बताइए आपकी क्या है राय नीचे दिए गए कमेंट्स में इन्हीं फोटोज के बारे में। और अगर यहाँ पे बात करें सिक्योरिटी की, तो यार फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक दोनों ही अवेलेबल है, जहाँ पे दोनों ही खूब तेजी से काम करते हैं फोन को अनलॉक करने के लिए। तो खैर दोस्तों ये है वीवो Z1X, जो कि काफी इंटरेस्टिंग नया स्मार्टफोन है यार वीवो की तरफ से इसी ब्रांड न्यू Z सीरीज में, जहाँ पे पहले हमने देखा था Z1 Pro, और अभी आ गया है नया Z1X, जहाँ पे दोस्तों काफी कुछ नया मिल रहा है हमें वीवो की तरफ से। चाहे हम बात करें एमोलेड स्क्रीन के साथ में आने वाले इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की, या फिर दोस्तों बात करें 48 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा की, या फिर एक USB-C पोर्ट की। और अभी दोस्तों अगर हम बात करें इसकी कीमत की, तो जो 6GB रैम 64GB स्टोरेज ऑप्शन है वो मिलने वाला है 16,990 रुपए में, और 6GB रैम 128GB स्टोरेज ऑप्शन की कीमत है 18,990 रुपए, जहाँ पे मेरे ख्याल से यार काफी इंटरेस्टिंग सी कीमत है इसी वीवो Z1X की। तो खैर दोस्तों ये था आपके लिए एक अनबॉक्सिंग और एक फर्स्ट लुक का एक्सपीरियंस इसी वीवो Z1X स्मार्टफोन का, जहाँ पे आप यार जल्दी से भी अपना प्यार फैलाते हुए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और बताइए नीचे कमेंट्स में कि आपका क्या है सोचना इसी Z1X के बारे में, जहाँ पे बस कुछ ही दिनों में आ रहा है आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सरप्राइज इसी फोन से जुड़ा हुआ। तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए आगे आने वाली कुछ ऐसी ही कमाल और शानदार सी वीडियोस के लिए।